मुझे बार बार छींके आना, नाक बहना और उनमें से पानी आना और उनका लाल होना, ये बहुत ज़्यादा दिक्कत थी। और बारिश के टाइम मुझे धूल मिट्टी में ये ट्रैवल करते टाइम ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती थी। और हमारे घर में सभी शुरू से ही जो है वो आयुर्वेदा दवाइयों का सेवन कर रहे हैं। तो और मैंने तभी लाइफ श्रोता के डॉक्टर से कंसल्टेशन ली, तो उन्होंने मुझे बताया कि ये एक सीजनल एलर्जी है। तो उसके लिए उन्होंने समझाया कि ये प्रॉब्लम जो है इम्यूनिटी वीक होने की वजह से हो जाती है। फिर उन्होंने मुझे 2 मेडिसिन के बारे में बताया, एक एलर्गो मेडिसिन और एसटीएम के बारे में बताया। तो यहाँ की ट्रीटमेंट से, यहाँ की मेडिसिन से मेरी जो है पूरी तरह से प्रॉब्लम जो है वो पूरी तरह से रिलीफ मिल गया। अगर किसी को भी इस प्रकार की परेशानियाँ हैं तो वो लाइफ श्रोता से कंसल्टेशन लें।